वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि हम कि बस वॉक में जा रहे हैं। यहाँ से कुछ चाहिए था कि आज कनाडा में स्नो स्टॉर्म आया है, पर फिर भी ज़िंदगी नॉर्मल टू नॉर्मल है। कोई चीज़ बंद या स्टॉप नहीं हुई है। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा स्नो है। आज अराउंड 30 सेंटीमीटर स्नो है, पर फिर भी हर बच्चों के स्कूल वगैरह आज बंद थे क्योंकि बस वगैरह नहीं चल रही थी। उसके अलावा हर चीज़, ये देखें पौधों के ऊपर स्नो पड़ी हुई है। स्पेशली अगर आपके पास कोई पेट है यानी कि डॉग वगैरह, फिर तो आपको निकलना ही पड़ेगा क्योंकि वो निकलते हैं, उन्हें वॉक करवाते हैं। वो देखें छोटा सा कुत्ता दौड़ता हुआ जा रहा है। ओए और मुझे यहाँ से एक दो चीज़ें चाहिए थी। मैंने सोचा वॉक भी कर लेती हूँ, साथ आपके साथ थोड़ी सी वीडियो भी शेयर कर लेती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दिया करें। चलो यहाँ से अंदर चलते हैं, आगे से मेन स्ट्रीट पे हो जाएंगे हम। ये टर्न किया और आगे निकलते हैं। ठंड नहीं है इतना, माइनस शायद 12-15 होगा, पर जितनी स्नो लग रही है और हर चीज़ लग रही है वो बहुत लग रही है। देखिए ये पौधा कितना प्यारा लग रहा है। वाह, अच्छा लग रहा है ना? कैसा लग रहा है? वेरी नाइस, लुक्स सो नाइस। देखें हर बंदा ने अपना वॉकवे, गाड़ी वगैरह तो खुद ही साफ करनी पड़ती है, उसके साथ साथ अपना वॉकवे अपने घर के आगे से यानी कि स्नो आपको साफ करनी पड़ेगी। ये देखें, देख ले आगे ढेर कितने बड़े बड़े हो गए। बास स्ट्रीट पे तो बहुत अच्छे से साफ कर दी ने, बास स्ट्रीट वालों ने बस थोड़ा हल्का फुल्का करके ना, क्योंकि जो सुबह सुबह किया ने ना, वाह। ये देखिए अभी तक लोग कर रहे हैं, अभी शाम का टाइम होने को, सुबह से शुरू हुई पूरी रात होती रही आज। बर्ड्स भी उड़ रहे हैं इस दरख्त के ऊपर, देखें अच्छी लग रही है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, पीछे एक कपल आ रहा है मेरे पीछे पीछे, वो वॉक कर रहे हैं। मुझे तो थोड़ा सा यहाँ कोई काम था, निकल पड़ी हूँ, साथ मैंने कहा चलो वीडियो बना के शेयर कर देती हूँ। पर जो लोग यूज्ड होते हैं वॉक करने के लिए, वो जो मर्जी वेदर हो वॉक भी करते हैं। चलते हुए पाँव की आवाज़ बड़ी प्यारी आ रही है। ये ले हम यहाँ पे पहुँच जाए, यहाँ से मैं मेन स्ट्रीट पे जाऊँगी, फिर आगे ये स्टोर आ गया है। इतनी फ्रीजिंग रेन या फ्रीजिंग जब होती है तो फिर गाड़ी चलाना भी मुश्किल हो जाता है, गाड़ी भी नहीं चलती है क्योंकि उसमें एक्सीडेंट होने के चांस ज़्यादा होते हैं। फिर उससे अगर आपको कहीं पास जाना है तो मेरे ख्याल से वॉक करके जाना ही आसान होगा। ये देखें, ये कपल मैंने बोला था ना ये वॉक कर रहे हैं। वाकई मेरे हाथ में ठंडे हो गए, कैमरा पकड़ा हुआ था। अभी
मुझे भी यहाँ से जाना है। ये गाड़ियों के ऊपर देखें जिन लोगों ने साफ़ नहीं किया है। क्योंकि ज़रूरत नहीं होगी, उन्होंने कहीं जाना नहीं है तो उन्होंने साफ़ नहीं किया। लाइफ नॉर्मल रहती है। जिन्होंने वॉक करनी है वो वॉक कर रहे हैं, जिन्होंने कहीं काम पे जाना है वो काम पे जा रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि आज बहुत बर्फ़ पड़ी हुई है, हम ये नहीं कर सकते, हम वो नहीं कर सकते। ये सामने पार रोड भी देख सकते हो। इधर आगे से भी लोग वॉक करते आ रहे हैं। मतलब आपको कुछ ऐसा नहीं दिखेगा कि स्नो की वजह से या बर्फ़ पड़ने की वजह से ये चीज़ हमने यहाँ पे कर रहे हैं। आई होप आपको अच्छा लगेगा कि मैंने आपके साथ शेयर किया है। पर ठंड है, आप ये नहीं कह सकते कि स्वेटर जैकेट सॉक्स वगैरह के बगैर ही आप वॉक कर लेंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। काफ़ी ठंड भी लगती है। ये नहीं, मैं यहाँ तक पहुँच आई हूँ। ये स्टोर पे आगे जाना है मुझे। तो अगर आपको वीडियो मेरी अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको एक दफ़ा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आप कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं और आप कनाडा के बारे में किस चीज़ के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं, या कौन सा टॉपिक, मतलब कोई जगह या कनेडियन फूड, कनेडियन हिस्ट्री, मतलब किस चीज़ के बारे में आप चाहते हैं वीडियो देखने। तो अगर मैं बना सकी तो मैं ज़रूर बना के आपके साथ शेयर करूँगी। ओके, थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो।